सभी को मेरा सादर नमन। आज आपके सामने खांसी के रोग के बारे में बताने जा रहा हूँ। किसी को कैसी भी खांसी है तो वह आदमी आक के फूल 10 ग्राम ले, बड़ा पीपल 20 ग्राम तथा मुलहटी 10 ग्राम, तीनों चीज़ों को खरल में डाल करके अच्छी प्रकार से उसकी घुटाई कर लेवें और उसमें से आधा आधा ग्राम रोजाना दवाई सुबह शाम प्रयोग करनी है। कैसी भी खांसी हो वो तुरंत गायब हो जाती है। यह मेरा बहुत बार का परीक्षित योग है। आप इसे अपनाइए और खांसी से निजात पाइए।